बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हमजा गौरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एजी बाइक टूर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे आपके 50 रुपए का काम होता है और आप क्या करते हो, काम नहीं करवाते और आपको 4 से 5 हज़ार रुपए का टीका लग जाता है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ यही शेयर करने वाले, गाड़ी वाली जो शाफट होती है ना, वो लूज हो चुकी है कि उसके ऊपर जो लॉक होता है वो आप नहीं डलवाते, तो उसकी वजह से ये नुकसान हो जाता है। चलते हैं अपनी बाइक की तरफ। जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाए। चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। बाइक का इंजन नीचे उतार लिया और अभी बाइक के इंजन को हम खोलेंगे। आपको ये चेक करवा देते हैं। ये जो लॉक है, लॉक ना डलवाने की वजह से ना ये फ्री हो जाती है, तो इसकी अभी शाफ्ट भी चेंज होगी, जैन वगैरह रिप्लेस होंगे और इंजन में और कोई फॉल्ट होगा वो भी इसका रिप्लेस करना पड़ेगा और लेबर भी लगेगी। कम से कम 4 से 5 हज़ार रुपये खर्चा आ जाएगा। एक लाख ना डलवाने की वजह से आपको अभी दिखाते हैं इंजन के अंदर क्या क्या चीज को रिप्लेस करवाना पड़ जाता है। क्या 1,40,000 का होता है, आप लोग चेंज नहीं करवाते। अभी खोलते हैं इंजन को और इसमें देखते हैं क्या चीज रिप्लेस होती है।
तो दोस्तों अभी आपके सामने सारा काम किया है और माशाल्लाह से ना अभी काफ़ी जो जैन वगैरह लेबर और हर चीज़ का खर्चे फोड़ के और शाफट की हालात चेक करें किस तरह से हुई हुई है। इस तरह शाफट की हालात हुई है। क्या है कि सिर्फ आप लोग सिर्फ एक लाख चेंज नहीं करवाते हैं। अगर आप 40 से 50 रुपए का लाख आता है उसको चेंज करवा दें तो ये शाफट इतनी जल्दी रिप्लेस नहीं हो सकती। आई होप कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आई तो आप हमारे चैनल एजी बाइक टूल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे यूट्यूब फैमिली का एक हिस्सा बन जाएं। दोस्तों मुझे तो इजाज़त, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।